नमस्कार दोस्तों, आपकी अपने वर्चुअल लैब चैनल पर आपका स्वागत है। यहाँ देखिए, हम आज 12th चैप्टर आपका 9th क्लास का 12वां चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है साउंड। पहली एक्टिविटी है, बहुत इंटरेस्टिंग है, आराम से देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। लेकिन यहाँ हमने लिखा है, ये भी ध्यान दीजिए, कीप योर डिवाइस साउंड ऑडिबल। आप जो भी डिवाइस पर ये देख रहे हैं या तो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, उसका साउंड ज़रा लाउड रखिएगा, वॉल्यूम ज़रा बढ़ा के रखिएगा। तो दोस्तों, यहाँ क्या आपको करना है, किस तरीके से पूरा एक्सपेरिमेंट करना है, ये सब यहाँ लिखा है, पूरा प्रोसीजर बहुत सिंपल लैंग्वेज ने लिखा है। डोंट वरी, आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ हमने एक फॉर्क रखा है, ये फॉर्क पर माउस लाके आप जैसे भी माउस को प्रेस करेंगे तो उसके साथ एक लोहे का गोला टकराएगा और उसको वाइब्रेट करेगा। ये देखिए, मैं माउस प्रेस कर रहा हूँ, देख लीजिएगा अच्छी तरह से, साउंड आपका ऑडिबल रखिएगा। ये देखिए, अब ये वाइब्रेट होना शुरू हो गया। ये देखिए, आपका फॉर्क वाइब्रेट होना शुरू हो गया ना। अभी ये वाइब्रेशन सबसे पहले आपको सुननी है, समझिए अच्छी तरह से, आपके कान के नज़दीक लाना है। तो आप ये फॉर्क को राइट हैंड साइड में धीरे धीरे ड्रैग कीजिए, धीरे धीरे ड्रैग कीजिए, और यहाँ आपका कान आ गया। ये देखिए, कान के और नज़दीक जाइए। अभी आपको कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा होगा, अभी भी नहीं, क्योंकि बहुत ही धीमी धीमी हमिंग होती है। तो और नज़दीक जाइए, और नज़दीक जाइए, और अब सुनिए अपने डिवाइस पर क्या सुनाई दे रहा है। ये हमिंग आपको सुनाई पड़ रही है ना, ये वाइब्रेशन है। हमने जो फॉर्क को वाइब्रेट किया है, उसकी ये वाइब्रेशन कान में सुनाई दे रही है। समझ गए आप? अभी आगे क्या करना है ये समझिए। मैं माउस ले लेता हूँ तो ये वाइब्रेट होना बंद हो गया। फिर दूसरी बार हम उसको वाइब्रेट करेंगे, और ये जो टेबल टेनिस का बॉल है, जहाँ हमने यहाँ उसको लटका के रखा है, उसके साथ उसको टच करवाएंगे ये हैंड को। ये वाइब्रेट, हमारा जो फॉर्क है उसका ये लेफ्ट हैंड है और ये राइट हैंड है। तो अभी फिर से हम इसको वाइब्रेट करेंगे। अपना माउस यहाँ लाइए, प्रेस कीजिए, ये देखिए वाइब्रेट शुरू हो गया। अभी उसको धीरे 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 आपकी ये जो टेबल टेनिस बॉल है उसके पास लाइए, बहुत स्लोली कीजिए। ये देखा आपने क्या हुआ, ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये आपको ऑब्ज़र्व करना है। और ऑब्ज़र्व करने के बाद आपके ऑब्जर्वेशंस एज पर योर टेक्स्ट बुक आपको लिखना है कि आपने क्या देखा और आपने क्या एक्सपेरिमेंट में सीखा। देखिए, तो ये हमारी बहुत सिंपल लेकिन फिर भी इंटरेस्टिंग इंटरएक्टिविटी थी, जिसका नाम था वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉर्क जस्ट टचिंग द सस्पेंडेड टेबल टेनिस बॉल। और यही एक्टिविटी में आपको ये भी लिखा गया था कि कान में आप लाइए और इसकी वाइब्रेशन सुनने की कोशिश कीजिए। तो दोस्तों, दिस वाज आवर फर्स्ट एक्टिविटी ऑफ 12th चैप्टर साउंड। दूसरी नेक्स्ट एक्टिविटी लेके हम बहुत जल्दी आ रहे हैं, तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। वी होप यू एंजॉयड द वीडियो। थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग द वीडियो। थैंक यू वेरी मच अगेन।